सावधान रहिए, सतर्क रहिए, ये बिल्कुल गलत इंफॉर्मेशन है। हमारा हार्ट धक धक करता ही नहीं है, हमारा हार्ट 2 साउंड्स प्रोड्यूस करता है। फर्स्ट हार्ट साउंड है लब, जो कि कॉज होती है ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व्स के क्लोज होने से, और सेकंड हार्ट साउंड है डब, जो कि कॉज होती है सेमिल्यूनर वॉल्व्स के क्लोज होने से। जी, ये बिल्कुल सही इंफॉर्मेशन है। हार्ट मेरा इकलौता ऐसा ऑर्गन है जो ऑटो एक्साइटेबल इन नेचर है। ऑटो एक्साइटेबल इन नेचर का मतलब क्या है? मेरे बॉडी में जितने भी ऑर्गन हैं उन्हें काम करने के लिए इंपल्स चाहिए। किससे? ब्रेन से। ब्रेन सिग्नल प्रोवाइड करता है, तभी सब ऑर्गन काम करते हैं। लेकिन मेरा हार्ट इकलौता ऐसा ऑर्गन है जिसे ब्रेन से सिग्नल की कोई जरूरत नहीं है कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए। इसके पास अपना अलग नोडल टिश्यू है, जिसकी वजह से ये अपनी इंपल्स खुद जनरेट कर सकता है और खुद कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है। इस तरीके के कंटेंट के लिए ज्वाइन कर लीजिए रेनेसा।